start the next topic of this chapter, carbon and its compound. In the previous lecture, I told you that this chapter is very, very important because we are going to start organic chemistry very first time in class 10. Right? So let's start with the properties of covalent compound. In the first lecture, we had discussed that how covalent bond will form. And here we are going to discuss that what are the properties of covalent compounds. So let's start. Here I have shorted some of the points which are the property of covalent compound. Very first is they are formed by mutual sharing of electrons. So when the electron gets shared, then there is formation of covalent bond. Second one is these compounds may be solid, liquid or gas. Means the physical state of all covalent compounds may be solid, may be liquid or gas. Third, they have low melting and boiling point. So due to intramolecular force of attraction, which is very weak in covalent bond, their melting and boiling point is very low. चूंकि जितना ज्यादा आयनिक बॉन्ड में स्ट्रांग होती है बॉन्डिंग इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से, प्लस माइनस चार्ज में जब इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स डेवलप होता है तो आयनिक बॉन्ड फॉर्म करता है, तो वो जो फोर्स है वो काफी ज्यादा होता है. लेकिन अगर हम कोवेलेंट की बात करें तो कोवेलेंट में इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है. अब इलेक्ट्रॉन जब शेयर कर रहे हैं और बॉन्ड अगर फॉर्म कर रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि वो बॉन्ड वीक होगा क्योंकि वहां इंट्रामोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आयनिक बॉन्ड के कंपैरिजन में वीक होता है. सो द बॉइलिंग एंड मेल्टिंग पॉइंट आर लो. थोड़ा एनर्जी देंगे मेल्ट करेगा, थोड़ा एनर्जी देंगे बॉइल करेगा. नेक्स्ट इज दे आर सॉल्युबल इन नॉन पोलर सॉल्वेंट एंड इनसॉल्युबल इन वॉटर. इन सम लेक्चर्स आई टोल्ड यू मेनी टाइम्स दैट इन केमिस्ट्री लाइक डिजॉल्व्स लाइक. मीन्स जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं दैट विल बी सॉल्युबल इन इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट, एंड जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है हमारे दैट विल बी सॉल्युबल इन द ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स. सो वॉटर इज अ इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट एंड वी आर रेडिंग ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. सो ऑल दीज कंपाउंड्स विच आर मेड अप ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड एंड विच आर कोवेलेंट कंपाउंड आर सॉल्युबल इन नॉन पोलर सॉल्वेंट लाइक केरोसिन, क्लोरोफॉर्म एक्सेट्रा एंड इनसॉल्युबल इन वॉटर. And the last one is these compounds do not contain ions. Obviously, we can see if we are talking about NaCl, one of the ionic compound. When we dissociate it, then it becomes Na plus and Cl minus. So we are getting ions. And due to availability of the ions, there is conduction of the heat and electricity, and they are called as good conductors. But in covalent bond, as we can see in the covalent bond, there is no such type of ion formation. So in covalent bond, since there is no availability of ions, so they are not good conductor of electricity. They are rather bad conductor of electricity. So these are the five properties of the covalent compounds. First is they are formed by the sharing of electron. Second, they have very weak intramolecular force of attraction. That's why they have low melting and boiling point. Regarding the physical state, the third one, they can be solid, they can be liquid, or they can be gas. Next is they are soluble in organic non-polar solvent and insoluble in water, means the polar solvent. And the last one is these compounds are the bad conductor because they do not contain any type of ions. So these are the properties of the covalent compound. Now, after this properties, we are going to have a very new term, that is allotropes of carbon. So let's start this topic. What are the allotropes? In your NCERT, you can see it in Do You Know box. ओके, एक लंबा सा डू यू नो दिया हुआ है हाफ पेज का प्रोबेबली. वहां पे एलोट्रॉप्स ऑफ कार्बन को डिस्क्राइब किया गया है. सो वंस देयर वाज अ क्वेश्चन, एक बार बोर्ड में चूंकि आया हुआ है क्वेश्चन उस सेक्शन से भी, एलोट्रॉप से भी, सो लेट्स स्टडी दैट आल्सो. ओके, सो वी आर गोइंग टू स्टडी एलोट्रॉप्स ऑफ कार्बन.
अब आपने आइसोटोप्स पढ़ा है, आइसोबार्स पढ़ा, आइसोटोन्स पढ़ा, आइसोइलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ा, बट नाउ व्हाट इज दिस एलोट्रॉप्स? दिस इज वेरी न्यू फॉर यू. व्हाट आर दिस एलोट्रॉप्स? सो एलोट्रॉप्स आर एक्चुअली द फॉर्म ऑफ वन एलिमेंट. ड्यू टू द डिफरेंट अरेंजमेंट ऑफ एटम देयर इज डिफरेंट काइंड ऑफ वन एलिमेंट. ओके, दे हैव डिफरेंट फिजिकल प्रॉपर्टी बट केमिकली दे आर सेम. एज फॉर एग्जाम्पल, मान लो मैं आपको कुछ पेन देती हूँ, ठीक है? लेट्स टेक दीज पेन्स. ठीक है, आई टोल्ड यू कि अरे लेट्स टेक सम लिस्ट. आई टोल्ड यू टू अरेंज इट इन वन शेप और अरेंज इट इन डिफरेंट शेप. चार पांच स्टूडेंट्स हैं मेरे पास, मैंने सबको ये पेन दे दिया और मैंने बोला बेटा इसको जैसे अच्छा लगे वैसे अरेंज करो, जैसे तुम्हारी इच्छा हो वैसे तुम इसको अरेंज करो. ओके, एंड यू आर स्टार्टिंग. एक बच्चा हो सकता है इसको इस तरीके से अरेंज कर दे, चारों को अलग अलग रख दे, ठीक है? एक हो सकता है उसको क्वाड्रिलेटरल बना दे, यहां एक यहां पे, राइट? एक क्वाड्रिलेटरल बना दे. एक हो सकता है उसको ट्राइंगल बना दे और एक को यहां परपेंडिकुलर रख दे ऐसे करके. मतलब अलग अलग शेप मिल सकता है हम लोग को. डू यू एग्री विद दिस पॉइंट और नॉट? अगर हम, या फिर टेक द एग्जांपल ऑफ टेनिस बॉल, क्योंकि एटम है, स्फेरिकल शेप की हम बात करेंगे. टेनिस बॉल ले लो, बहुत सारा टेनिस बॉल, 10 टेनिस बॉल मैंने लिया, 10 बच्चों को मैंने दे दिया, एक को 10 दिया, दूसरे को भी 10, तीसरे को भी 10. मैंने बोला बेटा इस सारे जो टेनिस बॉल मैंने दिए हैं आपको 10, इन सबको अरेंज करो एक स्पेसिफिक शेप में. ऐसा अगर मैंने किया तो जरूरी तो नहीं है कि हर बच्चा एक ही तरीके से अरेंज करेगा, वो डिफरेंट डिफरेंट अरेंजमेंट बना सकता है. एंड अगर कोई पर्सन उसको देखता है तो जैसा उसका अरेंजमेंट है उसके बेसिस पे वो उसको नाम देगा. लाइक अगर टेनिस बॉल हमने क्वाड्रिलेटरल के शेप में अरेंज किया हुआ है, किसी ने उसको देखा तो वो बोलेगा ये क्वाड्रिलेटरल बना है. किसी ने ट्रायंगुलर शेप में किया है तो वन विल से ये तो ट्रायंगुलर दिख रहा है. तो मींस अगर हम अरेंजमेंट डिफर करा दे तो अपीयरेंस डिफर करता है. अपीयरेंस क्या होता है? फिजिकल प्रॉपर्टी. तो एलोट्रॉपी वही कॉन्सेप्ट है. सेम जो मैंने टेनिस बॉल के लिए बोला या जो इस पेन के लिए बोला, उसको आप लाइए अब एटम में. अगर हम एक एलिमेंट के एटम्स को अलग अलग तरीकों से अरेंज कर दे तो हमको अलग अलग फॉर्म मिलेगा. एंड ये जो अलग अलग फॉर्म होंगे केमिकली तो सेम है. वो जो टेनिस बॉल था वो तो टेनिस बॉल ही रह गया, वो तो टेनिस बॉल, उसका नेचर तो नहीं चेंज हो गया, लेकिन दिखने में वो अलग है. तो वही चीज है कि देखने में उसका शेप जो है वो अलग है, इस वजह से उसका फिजिकल प्रॉपर्टी यानी उसका अपीयरेंस तो अलग होगा बट केमिकली इट इज सेम, राइट? सो लाइक वी आर हियर टेकिंग द एग्जांपल ऑफ कार्बन. तो कार्बन के एटम को अगर हम इस तरीके से अरेंज कर दे या अगर हम इस तरीके से अरेंज कर दे तो हमको अलग अलग फॉर्म मिलता है एंड इसी को हम क्या बोलते हैं? एलोट्रॉप्स, राइट? सो आई एम जस्ट राइटिंग द डेफिनेशन ऑफ दिस एलोट्रॉप. वी कैन राइट इफ और द डिफरेंट फॉर्म्स. लेट्स स्टार्ट लाइक दिस. द डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ an element due to different arrangement of atoms are called as allotropes of that element. Right? One more point you can add. They have same chemical properties, but different physical properties. Means different appearance. These are actually the allotropes. Now, just see what are the allotropes of carbon. Just note down this. First of all, note down the definition. I'm giving you time. The different forms of an element due to different arrangement of atoms are called as allotrope of that element.
allotropes are same in chemical properties but different in physical properties, or we can say appearance. Just write down it. Now let's just take the allotropes, the examples of allotropes of carbon. Just see here. So carbon has three allotropes, three known allotropes: graphite, diamond, and fullerenes. These are the three allotropes of carbon: graphite, diamond, and fullerenes. In graphite, the carbon atoms are arranged in hexagonal shape. हेक्सागन में अरेंज होता है, जितना भी सर्किल है ये सब कार्बन है, ये सब कार्बन है, ठीक है? तो कार्बन इसमें हेक्सागन टाइप का अरेंज होता है. यहां पे और देख लो, यहां से भी ऐसे आएगा लाइक दिस, ये इस तरीके से अरेंज होगा, ठीक है? ऐसे बढ़ते जाएगा. तो ये ग्रेफाइट का हो गया. इन द केस ऑफ डायमंड, आई एम टेकिंग द सेम स्फेयर, सेम कार्बन. इन द केस ऑफ डायमंड, दीज आर tetrahedrally arranged. In senior classes you are going to have the study of these type of structures, how tetrahedral shape can be formed. So this is the tetrahedral shape. So agar isi tennis ball yani yahi carbon atom ko humne is shape mein arrange kar diya to ye ho gaya hamara diamond. Ab soch ke dekho, dono to hai carbon, chemically to same hoga kyunki bana hua hai carbon ka. लेकिन तुम फिजिकल अपीयरेंस सोच के देखो, ग्रेफाइट क्या होता है? पेंसिल का जो हमारा निब होता है, दैट इज ग्रेफाइट. डायमंड यू आर नो मोस्ट शाइनी सब्सटेंस इज डायमंड. तो एक इतना चमकदार सब्सटेंस और ये ग्रेफाइट एकदम काला बदसूरत सा. सिर्फ एटम में अरेंजमेंट हमने अलग किया तो कितना चीज अलग मिल गया, अपीयरेंस कितना बदल गया. तो दीज आर द एलोट्रॉप्स, बट स्टिल यू डू रिमेम्बर केमिकली दे आर सेम, राइट? Now we have to read about the fullerenes. These two are natural allotrope of carbon, but this fullerenes is the man-made allotrope of carbon. एक architect थे जिनका नाम था Buckminster Fuller. उन्हीं के नाम पे ये fullerenes को नाम भी दिया गया, उनको इज्जत देते हुए, Buckminster Fuller. So this Buckminster Fuller arranged 60 carbon atom. Okay, that's why fullerenes is also known as C60. So this Buckminster Fuller arranged 60 carbon atom in the shape of a football. So football का shape देखते हो ना, ऐसे white black patches होते हैं उसपे. तो इस तरीके से उन्होंने football के shape में 60 carbon atoms को उन्होंने अरेंज किया. एंड दिस स्फेयर इज नोन एज फुलरेंस. सो दिस इज द मैन मेड एलोट्रॉप ऑफ कार्बन. उसके बाद और भी कई तरह के फुलरेंस वगैरह बनाए गए, मैन मेड और भी बनाए गए, बट वी हैव टू रीड ओनली दीज थ्री. एंड यही सबसे ज्यादा पॉपुलर है, इसी को सबसे ज्यादा हम लोग जानते भी है. दीज टू आर नेचुरल एलोट्रॉप, दिस इज द मैन मेड एलोट्रॉप. सो एलोट्रॉप आर एक्चुअली different form of same element due to the different arrangement of atom having the same chemical property but different physical property and their appearance, right? So this is regarding the allotropes. Now moving towards the next very important topic, that is the versatile nature of carbon. Now students, let's have a look on this versatile nature of carbon. Hopefully ye sab tum log likhte ja rahe hoge, because notes is very important. एग्जाम के टाइम में आपको नोट्स ही काम आएगा. हाँ, एग्जाम के टाइम में वीडियो भी देख सकते हो अगेन, बट लेट्स सी. वर्सेटाइल नेचर ऑफ कार्बन. इन द फर्स्ट लेक्चर आई टोल्ड यू व्हाई कार्बन इज सो स्पेशल, राइट? कार्बन इज वेरी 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 स्पेशल एलिमेंट. एंड व्हाई इट इज सो स्पेशल? This is due to the versatile nature of carbon, right? अब ये versatile nature क्या है? ये exam में हमेशा board exam में पूछा जाता है in 2 marks question, right? Why carbon is so versatile? What is the versatile nature of carbon?
So there are two features of carbon which make it very, very versatile. First is tetravalency, and other is catenation. एक है टेट्रावेलेंसी, दूसरा कैटेनेशन. अब ये दोनों क्या होता है वो देखते हैं. टेट्रा मीन्स फोर, वैलेंसी यू ऑलरेडी नो द कंबाइनिंग कैपेसिटी ऑफ द एलिमेंट. सो इट्स वैलेंसी इज फोर. दिस इज वन ऑफ द स्पेसिफिक फीचर ऑफ कार्बन विच मेक इट वेरी स्पेशल, वेरी वर्सेटाइल. इसलिए हमने इसके कोवेलेंट कंपाउंड, कोवेलेंट बॉन्ड को पहले पढ़ा है कि चूंकि इसकी वैलेंसी फोर होती है, दैट्स वाई ये एक स्पेशल एलिमेंट है, बिकॉज वो शेयरिंग करेगा, वो आराम से किसी भी एलिमेंट के साथ एड हो सकता है, कंपाउंड फॉर्म करा सकता है, क्योंकि उसको शेयरिंग करनी है, उसको लेन देन नहीं करना है. ठीक है, तो दिस इज द टेट्रा वैलेंसी. सो वी कैन राइट इट्स वैलेंसी इज फोर. सो दिस इज वन ऑफ द स्पेशल फीचर. सो दिस आई हैड ऑलरेडी डिस्कस्ड इन द फर्स्ट लेक्चर, दैट इज इन द फॉर्मेशन ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड. Now the next is catenation. अब दिमाग में दूसरी बात आती है कि ग्रुप 14 के जितने भी एलिमेंट है, कार्बन, सिलिकन, जर्मेनियम, दीज ऑल एलिमेंट आर हैविंग दिस वैलेंसी फोर. सो वाई दे आर नॉट इम्पॉर्टेंट, वाई दे आर नॉट स्पेशल. इम्पॉर्टेंट तो सारे ही एलिमेंट है कहीं ना कहीं, किसी ना किसी एस्पेक्ट में, बट वाई दे आर नॉट स्पेशल, वाई दे आर नॉट वर्सेटाइल. दिस इज ड्यू टू द सेकेंड प्रॉपर्टी ऑफ द कार्बन, दैट इज कैटेनेशन. ओके, कैटेनेशन इज सेल्फ लिंकिंग ऑफ कार्बन. पहली प्रॉपर्टी तो और भी बहुत सारे एलिमेंट में मिल सकती है, लेकिन दूसरी प्रॉपर्टी हर एक एलिमेंट में नहीं मिल सकती है. ये क्या है? सेल्फ लिंकिंग, अपने आप से ही लिंक करने की एबिलिटी. हर एलिमेंट का सेल्फ लिंकिंग एक हद तक आके रुकता है. जैसे आपने देखा है H2, ठीक है, बट आपने कभी H5 देखा है? नेवर, राइट. सिमिलरली हमने O2 देखा है, हमने O3 देखा है, लेकिन O4, O5 नहीं देखा. These two we have never seen. So, हर एलिमेंट का आपस में जुड़ने का जो कैपेबिलिटी है वो कहीं ना कहीं आके रुक जाता है. लेकिन अगर हम कार्बन की बात करें तो वो कभी नहीं रुकता. कार्बन कैन अटैच विद द अदर कार्बन एटम मिलियंस टाइम्स. एक कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, जितना भी चाहो कार्बन एक दूसरे से जुड़ के सेल्फ लिंकिंग कर सकता है. अब तुम सोच के देखो, ये दो कार्बन जुड़ा, एक कंपाउंड बन गया, तीन जुड़ा, एक कंपाउंड बन गया, चार जुड़ा, एक कंपाउंड बन गया. तो ऐसे तो कितने ही बन सकते हैं, बिकॉज इसकी सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी कभी खत्म ही नहीं होती है. कितना ज्यादा भी कार्बन एटम जुड़ सकता है. जैसे हमने देखा फलरेंस के केस में, 60 कार्बन एटम, कुड यू इमेजिन 60 कार्बन एटम को जोड़ दिया. तो दूसरी जो प्रॉपर्टी है कैटेनेशन, दैट इज ऑल्सो वेरी स्पेसिफिक एंड विच मेक इट दिस कार्बन वेरी वेरी स्पेशल, द कैटेनेशन प्रॉपर्टी ऑफ द कार्बन. सो स्टूडेंट्स, यू हैव टू डू रिमेम्बर, दीज टू आर द प्रॉपर्टी, स्पेसिफिक फीचर ऑफ कार्बन विच मेक इट सो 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 वर्सेटाइल. वन इज टेट्रावेलेंसी, दैट इज कार्बन हैज फोर वैलेंसी विच मेक इट वेरी स्पेशल, बिकॉज इट इज एबल टू मेक द कोवेलेंट बॉन्ड, दैट्स वाई इट कैन फॉर्म मिलियंस ऑफ कंपाउंड. एंड सेकेंड इज द कैटेनेशन प्रॉपर्टी ऑफ कार्बन, दैट इज द सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी ऑफ कार्बन. कार्बन कैन लिंक विद द अदर कार्बन एटम मेनी अ टाइम्स. कितना भी लंबा चेन हम बना सकते हैं कार्बन को एड करके. सो दिस इज द कैटेनेशन. हाँ, अगर एक नंबर में डिफाइन करने है आपको, वन मार्क क्वेश्चन, वॉट इज कैटेनेशन, यू जस्ट हैव टू राइट सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी ऑफ एलिमेंट, नॉट ओनली कार्बन. ओके, यहां पे मैं चेंज ही कर देती हूं, नहीं तो यू विल गेट कंफ्यूज. सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी ऑफ एनी एलिमेंट इज कॉल्ड एज कैटेनेशन. सो स्टूडेंट, दिस लेक्चर इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. टूडे वी डिस्कस्ड मेनी टॉपिक्स and all are very special, very specific, and that is important for the board examination. So today we covered the allotropes of carbon. First we started with the property of covalent compounds, then the allotropes of carbon, and then the versatile nature of carbon, that is tetravalency and catenation. In the next lecture I'll continue this chapter with many more new topics.
So stay with me and wait for the next video. And if you are having any doubts, students, you can ask in the comment box. Thank you.